एक छोटे से गांव में दादा अपने आंगन में आराम से बैठे थे। अचानक एक सुंदर कबूतर उनके पास आकर बैठ गया। दादा ने उसे दाना दिया और कबूतर खुशी से चहचहाने लगा। रोज आने लगा और धीरे धीरे दादा का प्यारा दोस्त बन गया। दादा भी उसे देखकर खुश होते और हर दिन दाना रखते। एक दिन तेज बारिश हुई। कबूतर के लिए एक छोटा सा टोकरी आंगन के नीचे रख दिया ताकि वह भीग ना जाए। कबूतर सुरक्षित बैठा और बाद में दादा के कंधे पर बैठकर चहचहाया, जैसे धन्यवाद कह रहा हो। दादा मुस्कुराए और बोले, जो दूसरों की मदद करता है और प्यार देता है, उसे सच्चा दोस्त हमेशा मिलता है।